प्रिय भक्तों, महादेव के पुत्रों के रूप में हम भगवान श्री गणेश एवं भगवान कार्तिकेय के संदर्भ में तो जानते ही हैं, किंतु क्या आप जानते हैं कि भगवान शिव और माता पार्वती की 3 पुत्रियां मनसा देवी, ज्योति और अशोक सुंदरी भी थीं। आज हम आपको एक ऐसी ही कथा सुनाने जा रहे हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार हुंड नामक एक दैत्य ने सहस्त्र वर्षों तक घोर तप कर अनेक शक्तियों को प्राप्त कर लिया था और शक्तियों को प्राप्त कर उसे स्वयं पर अत्यंत अहंकार हो गया। वो अपने तप द्वारा अर्जित शक्तियों का अनुचित लाभ उठाकर देवताओं को भी व्याकुल करने लगा। ऋषि मुनियों और देवताओं पर इस प्रकार की दुष्टता होते देख अशोक सुंदरी दैत्य हुंड पर अत्यंत क्रोधित हुई और इस कारण अपनी बाल्यावस्था में ही उन्होंने हुंड दैत्य को श्राप दे दिया। दैत्य हुंड, अपने इस कृत्य के लिए तुम दंड के भागी हो, अतः मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि एक दिन तुम्हारा वध मेरे होने वाले स्वामी नहुष के हाथों होगा और तब इस